अब आप ना भाई एक बात खुद मेरे को बताओ कि अब जो भाई वो NS 400 वाले बंदे का एक्सीडेंट हुआ था, अब भाई उसे कितना सपोर्ट मिल रहा है? अब इस टाइम पे उसको 0 सपोर्ट मिल रहा है। तो भाई मैं यही कहना चाहूँगा कि भाई कोई काम नहीं आएगा आपके एंड में। अपनी सेफ्टी ना भाई आपके खुद के हाथ में होनी चाहिए। तो यही एक चीज़ मेरे को बोलनी थी यार आप सबसे, कि आप सबकी सेफ्टी ना भाई आपके खुद के हाथ में है। तो भाई राइड सेफ।